चाचा, का बात है? पेशेंट लेके लगा तबीयत ना ठीक है का? कोनो प्रॉब्लम है? हाँ बेटा, बहुत परेशान है। बुखार हवे और बहुत ज्यादा खांसी आवत है, जुकाम हवे, गले में बहुत ज्यादा खराश है। गए लेनी डॉक्टर के पास, दवाई लेनी, पर बेटा कोनो आराम ना मिलल दवाइया से। कुछ समझ में ना आवत कैसे ठीक हो गए। हम बहुत परेशान है। अरे तो चाचा काहे ने हम आयुर्वेदिक दवाइयां इस्तेमाल करता? कफविन सिरप, बेडालेक्स कंपनी का हवे कफविन सिरप। हम बहुत परेशान रहनी हो, बहुत तरह का सिरप लिया के इस्तेमाल करनी एलोपैथ के, पर कोनो आराम ना मिला चाचा। पर वह सिरपवा लिए नहीं, एक जने हमके बताओ और इस्तेमाल करनी, बहुत फायदा कैले। हमरे घर में मैं लेकनों का भी तबीयत खराब रहे और नहन के भी वो प्रोडक्टवा इस्तेमाल करवानी, कुल एकदम ठीक हो गई ना। बहुत बढ़िया सिरप है, ओकर कोनो साइड इफेक्ट भी ना आवा। घर में अगर है तो हर कोई इस्तेमाल कर सकेला। कैसो भी खांसी होकर, जुकाम होकर, गले में खराश होकर, दमा का प्रॉब्लम होकर, उस सब में बहुत बढ़िया काम करेला चाचा। तो हम मनाला। अच्छा बचवा, ये कहाँ मिली, कहाँ से ले रहा तू? चाचा ये ऊंची गांव में एक बेडालेक्स हर्बल स्टोर के नाम से दुकान है, अमर मोबाइल सेंटर पर, वहीं से ले रहनी। बेडालेक्स कंपनी का ये प्रोडक्ट हवे, बहुत शानदार आयुर्वेदिक कंपनी हवे, वो बहुत बढ़िया सिरप है चाचा, वहीं मिली। ठीक है बेटा, तब हमहू मंगा लेथिला इस सिरपवा के और हमहू इस्तेमाल करथिला। बहुत परेशान हिला। उनका कोनो नंबर उम्बर हवे? हाँ, उनका नंबर भी यही नीचे देखा लौकत होई कतो, वही पे कॉल करके चेक बतिया लिहा और पूछ के जाके वो सिरपवा लिया चाचा और ओकर इस्तेमाल करा। एकदम से तो सर्दी खांसी जुकाम जो है ना, बिल्कुल 2 से 3 दिन में एकदम ठीक हो जीवा टकाटक। ठीक है बेटा, अजुआ हम जाथिला और फोन करके पहले देखा थिला, पूछ लेला और अजुआ हम जाथिला ली आई। ठीक है चाचा, ठीक।